फ्रेंड आज मैं आपको ओके आई प्रिंटर के अंदर पेपर फोल्डिंग के एरर को कैसे रिमूव करते हैं उसका तरीका बताऊंगा। ये हमारे पास एक ओके आई का प्रिंटर है अब हम इसको टेस्ट पेज जो है वो दे के देखते हैं ये देखें ये इनिशलाइज तो हुआ है लेकिन जो इसका पेपर है वो इसके बैक में जैम हो गया है ये देखें फ्यूज़र के अंदर ही ये हमने इसको निकाला है ये देखें ये पेपर सारा फोल्ड हुआ है वीडियो को देखने के साथ साथ आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नई अपडेट्स मिल सके ये देखें ये पेपर जैम का एरर भी शो कर रहा है ये हम इसके अब गेयर वगैरह जो है वो चेक कर रहे हैं कि प्रॉब्लम किधर है देखें अब हम इसके जो साइड कवर हैं उनको ओपन करेंगे और जो पेपर है उसको रिमूव कर लेंगे ये हमने साइड कवर खोल लिया है अब उसका ऊपर वाला जो पैनल है उसको हम खो रहे हैं ये अब हम इसका साइड कवर जो है वो खोलने लगे हैं ये देखें ये फोल्डेड पेपर है जो कि हमने निकाला है ये हमने इसका ऊपर वाला कवर भी उतार दिया है ये जो पेपर जिधर से आउट होता है उस साइड पे इधर से एक स्प्रिंग है जिसकी वजह से ये लूजिंग है उसको हमने सेट कर दिया है और इसके बाद प्रिंटर को हमने बंद कर दिया है और अब हम इसको टेस्ट पेज देंगे ये देखें टेस्ट प्रिंट आ गया है इसका मतलब है, है वो ओके कंडीशन में है इफ यू लाइक माई वीडियो लाइक इट एंड सब्सक्राइब माई चैनल थैंक यू